दिल धड़के तो तालियों में तब्दील कर देना। ये इनके एमएसके के लोग देखो, इनके रूम रहते हैं ना होटल में। पैसा बोलता है। गुड मॉर्निंग गाइस। सुबह के बज चुके हैं कितने भाई? 6:45 बज चुके हैं और अब हम लोग निकल रहे हैं माउंट आबू के लिए। लेट हो गए शेड्यूल से 2 घंटा, निकलना था बहुत जल्दी, पर उठते उठाते अंडरटेकर बनते केन बनते बहुत देर लग गई। सुबह का टाइम है, चाय वाय मिली नहीं है, होटल ठीक ठाक है, इसलिए अब लेट तो लेट सही, जाना तो है ना। 100 बात की एक बात है भाई, जाना तो है। तो चलो भाई तैयार वैयार हो जाते हैं और निकलते हैं। बैग बांधना है, जीवन में एक बड़ा काम ये भी रहता है भाई। सारे बैग फिर से ला दो। तो मिलते हैं गाड़ियों पे। राहुल चल जल्दी आजा। तो गाइस जा रहे हैं माउंट आबू। 2 घंटा लेट, नहीं 3 घंटा, 2 घंटा लेट। इस पर्दे के पीछे क्या है? पर्दा है पर्दा, पर्दा है पर्दा। I think it's all angels just walk by. There goes a sight from my soul. There goes a sight, there goes a sight. Now there goes a sight from my there goes a sight. Now there goes a sight from my soul. काय को रुका? तो धीरे क्यों चला रहा है? स्कूटी चला रहा है क्या? स्कूटी चला रहा है ये। नंबर दिया ना आपको, सेकंड नंबर दिया था ना, तो सेकंड नंबर से थर्ड फोर्थ क्यों हो गए? खाली रोड है, खाली रोड में भी नहीं चलती। सिटी में तो गलियों में भगाते हो, थोड़ा तो सेकंड नंबर पे रखना। खाली रोड है यार, एक ट्रक नहीं है रोड पे। ऐसे है ना, ऐसे राहुल एक्चुअली क्या है, दिक्कत ये नहीं स्लो हो रहे हैं, दिक्कत ये कि पीछे कुछ हो ना गया हो, ये दिक्कत है। मैंने ये नहीं है कि तुम स्लो हो कि क्या हो, दिक्कत ये है कि तीनों का ध्यान पीछे रहता है। अबे तो सेकंड नंबर पे तो रहना, हम भी कौन सा 100-200 चला रहे हैं। अरे तो 85 चला रहे ना वो, और तो फिर अब ये 85 भी तो चलाना है, और खाली रोड में नहीं चलाएंगे तो किस पे चलाएंगे? अच्छा गाड़ी लेने का मतलब क्या, झांकी दिखाने के लिए?
ओके गाइस, अब रोड आ चुके हैं। सामने उस शानदार चट्टान को देखिए, साला कैसे लटका हुआ था। हाँ, मेरा भाई बोल रहा है थोड़ा सा कुछ पेट में डालना पड़ेगा, बिना पेट में डाले काम नहीं चलेगा। चलो थोड़ा नाश्ता वास्ता करते हैं और चढ़ाई करते हैं। चढ़ाई चंदू की चाचा ने चंदू की चाचा को चांद लोग चांद की चम्मच चांद की। ये गाड़ियाँ खड़ी रहती है अगर आप बाई बस बाई ट्रेन बाई फ्लाइट आते हैं तो आने जाने के लिए। ये आपको ऊपर ले जाती है फिर नीचे छोड़ देती है। ऊपर भी इसी तरीके से गाड़ियाँ मिल जाती है आने जाने के लिए। अब करना है नाश्ता। आ जाए। गोटेपुर में फिर से हड़ताल। तो गाइस थोड़ा सा नाश्ता करेंगे, नाश्ता करके ऊपर चढ़ेंगे, नाश्ता करके चढ़ेंगे ऊपर। आ जाओ, चाय नाश्ता कॉफी खाना आ जाओ। बधाई हो सर आपको, पहुंच गए। बस अब यहाँ से चढ़ना ही चढ़ना है। अब टेंशन नहीं है। अब मतलब अब क्या है, अब एंजॉय है। कैसा है पता नहीं पड़ेगा। हाँ वो कर रही है बहुत ज़्यादा। नहीं तो आपके हफ्ते के सब 90-80 90 90 100 चल रहे थे। मैंने कहा भाई चल रहे थे सर, सही चल रहे थे। राहुल मुझे पकड़ के ऐसे बैठ गया। ये मुझे पकड़ के बैठ गया, भैया 100 पे चल रही है। तो पहुंचे कैसे यार? नहीं मैंने हेलमेट नहीं पहना था। नहीं और कुछ है दो या तीन प्रकार के बता दो, चार लोग है ना। अरे नहीं मैं तो बोल रहा हूँ, कालू बोल दो एक। सुनो बुला
एक्चुअल मंदिर है ना वो वाला। जी कहाँ पर? हाँ ये एक्चुअल मंदिर ये है, दर्शन कर ये इनके वो हैं। ऐसे करना तो देखो ऐसे, और नहीं करना हो तो कोई बात नहीं। अंदर मतलब वो एक्चुअल में ये गुरु दत्तात्रेय जहाँ पे बैठकर जी सब करते थे जी तपस्या वगैरह, हवन वगैरह। गुरु दत्तात्रेय का जितने साधु वगैरह हैं जो सीएस में अपने को दिखते हैं, जी हाँ। सबके गुरु। बहुत परेशान किया मेरी हालत भी सी। बस बस मैं तो फ्रस्ट्रेशन हो जाता। चलिए गाइस ज़्यादा टाइम रुकने के लिए टाइम नहीं था माउंट आबू में, तो चलो अब यहाँ से वापस निकलते हैं।